आजकल सभी पेरेंट्स की एंजाइटी का मुख्य कारण है, क्या हमारे बच्चे की इम्यूनिटी लो है? बच्चे को हर महीने मैम जुकाम खांसी बुखार रहता है, तो हम क्या करें? जी नहीं, आपके बच्चे की इम्यूनिटी लो नहीं है। आप अपनी एंजाइटी को कम रखें। बच्चे को हर महीने बुखार जुकाम खांसी इसलिए होता है क्योंकि एनवायरनमेंट में मिलियंस ऑफ वायरसेस रहते हैं। बच्चा जैसे ही प्री स्कूल जाएगा, प्ले एरिया में जाएगा, आउटडोर गेम्स खेलेगा, डिफरेंट एनवायरनमेंट के एक्सपोजर में आएगा, तो अलग अलग वायरसेस से जिसका एक्सपोजर होगा, बच्चे की बॉडी रिएक्ट फीवर और कफ कोल्ड के फॉर्म में करती है, तो बच्चे की इम्यूनिटी डेवलप हो रही है, बच्चे में एंटीबॉडीज डेवलप हो रही है। नेक्स्ट मंथ या नेक्स्ट टाइम जब भी बच्चा बीमार होता है तो दूसरे वायरसेस के एक्सपोज में आता है, इसलिए बच्चे को फिर से बीमार पड़ता है। जैसे जैसे बच्चा 5 से 6 साल की उम्र में जाएगा, बच्चे की इम्यूनिटी खुद ब खुद डेवलप हो जाएगी। तो उस टाइम आप बच्चों को कैसे ट्रीट करें, घर पे कैसे ध्यान रखें? सबसे पहले, क्या बच्चे को नहला सकते हैं? जी हाँ, बच्चे को आप डेली नहलाएं। वार्म वेट फेस टॉवल से बच्चे को 3 से 4 बारी फेस जरूर क्लीन करें। नेजल सक्शन आता है, इजीली अवेलेबल है, उससे नेजल क्लियर अप करें, नेजल सिक्रीशंस। आप बच्चे को एंटीबायोटिक्स खुद से प्लीज स्टार्ट नहीं करें, डॉक्टर की सलाह पे ही दें। बच्चे को नेबुलाइज कर सकते हैं, स्टीम दे सकते हैं। बच्चे को विक्स और जाइलोमेटाजोलिन नेजल ड्रॉप्स भूल के नहीं दें। बच्चे को प्रॉपर स्लीप दें, स्लीप के लिए आप पिल्लो का यूज करें। बच्चे को साइड लाइन में सुलाएं, सीधा नहीं सुलाएं। क्या आपने अपने बच्चे को इन्फ्लुएंजा वैक्सीन लगवाई है? अगर नहीं लगवाई है तो आप प्लीज लगवाएं। जुलाई से अक्टूबर के बीच में 5 साल से नीचे वाले बच्चों को आप साल में एक बार जरूर इन्फ्लुएंजा वैक्सीन लगवाएं। ये सब चीजें करें, अपनी एंजाइटी को कम करें, बच्चा आपका स्वस्थ है।